बरगढ़ जिला सोहेला ब्लक घेन्स शनिमंदिर 115 नंबर महाप्रसाद दान कले घेन्स रेंजर गजेन्द्र एजेंडा। शनिमंदिर प्रतिष्ठा हेला दिन ठारु प्रति शनिवार दिन रे जणे ना जणे दाता महाप्रसाद बंटन करिथांती। एही शनिवार दिन घेन्स रेंजर गजेन्द्र एजेंडा 115 नंबर महाप्रसाद दान करी महापुण्य अर्जन करिछंती। घेन्स अंचलरे थिबा श्रद्धालु भक्तमाने शनि मंदिरकु आसी शनि महाराजंकु दर्शन करि प्रसाद सेवन करि घरकु फेरिथांती। जेतेबेले घेन्सठारे शनि मंदिर नथिला से समयरे घेन्स अंचलर श्रद्धालु भक्तमाने परगड किंबा सम्बलपुरकु जाइ शनि महाराजंकु दर्शन करुथिले। आउ जेउ भक्त जाइपारु नथिले सेमाने घरे ही शनिदेवंकु पूजा करुथिले। जेबेठारु घेन्सठारे शनि मंदिर तयारी प्रतिष्ठा हला सेई दिनठारु घेन्स अंचलर श्रद्धालु भक्तमाने प्रतिदिन सकाळु संध्या पर्यंत शनि महाराजंकु दर्शन करि पारुछंती। ଏହି ଅବସରରେ କୀର୍ତ୍ତନ ଶଙ୍ଖ ଘଣ୍ଟ ହୁଳହୁଳିରେ ଅଞ୍ଚଳ ଉତ୍ସବ ମୁଖର ପାଲଟୁଛି। ଏହି ଶନିମନ୍ଦିରକୁ ପରିଚାଳନା କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ଟିମ୍ ଗଠନ କରି ପ୍ରତି ଶନିବାର ଶାନ୍ତି ଶୃଙ୍ଖଳା ସହ ମହାପ୍ରସାଦ ବଣ୍ଟନ କରି ମହାପୁଣ୍ୟ ଅର୍ଜନ କରୁଛନ୍ତି। ବରଗଡ଼ରୁ ସୁନୀଲ ଭୋଇଙ୍କ ରିପୋର୍ଟ, ଗୀତାଞ୍ଜଳି ନ୍ୟୁଜ୍। ଗୁରୁ ଶିଷ୍ୟ ସମ୍ପର୍କରେ କଳଙ୍କ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ କିଛି ଶିକ୍ଷକ ରାକ୍ଷସ ପାଲଟି ଯାଉଛନ୍ତି, ତାର ଜ୍ୱଳନ୍ତ ଉଦାହରଣ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି ଠାକୁରମୁଣ୍ଡା ବ୍ଲକ ଖଣ୍ଡବନ୍ଧ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ ଅନ୍ତର୍ଗତ ପୁରୁଣାପାଣି ଗ୍ରାମରେ। ସୂଚନା ଅନୁଯାୟୀ ପୁରୁଣାପାଣି ଗ୍ରାମର ଶିକ୍ଷକ ରବୀନ୍ଦ୍ର କୁମାର ମହାନ୍ତ କେନ୍ଦୁଜୁଆଣୀ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ ଅନ୍ତର୍ଗତ ଜଡ଼ିବିଲ୍ ଉଚ୍ଚ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ଶିକ୍ଷକତା କରନ୍ତି। ସମୟକ୍ରମେ ସେ ନିଜ ଘର ପୁରୁଣାପାଣିରେ କିଛି ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କୁ ନେଇ ଟ୍ୟୁସନ୍ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ। କେନ୍ଦୁଜୁଆଣୀସ୍ଥିତ ଲକ୍ଷ୍ମୀନାରାୟଣ ଉଚ୍ଚ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ନବମ ଶ୍ରେଣୀରେ ପଢ଼ୁଥିବା ସେହି ପୁରୁଣାପାଣି ଗ୍ରାମର ଜଣେ ନାବାଳିକା ରବୀନ୍ଦ୍ରଙ୍କ ଘରକୁ ଟ୍ୟୁସନ୍ ଯାଉଥିଲା। ସେହି ସମୟରେ ଶିକ୍ଷକ ରବୀନ୍ଦ୍ର ସେ ନାବାଳିକାକୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରଲୋଭନ ତଥା ଧମକ ଚମକ ଦେଇ ଦୁଷ୍କର୍ମ କରିଥିବା ନେଇ ନାବାଳିକା ଜଣକ ଥାନାରେ ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ନାବାଳିକାକୁ ଦୁଷ୍କର୍ମ କରିଥିବାରୁ ନାବାଳିକା ଜଣକ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗର୍ଭବତୀ ଥିବା ନେଇ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। ତେବେ ଶନିବାର ନାବାଳିକାକୁ ନ୍ୟାୟ ପ୍ରଦାନ କରିବା ନିମନ୍ତେ ନାବାଳିକାଙ୍କ ମା ଏବଂ ନିଜେ ନାବାଳିକା ଠାକୁରମୁଣ୍ଡା ଥାନାରେ ପହଞ୍ଚିଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ତେବେ ରବୀନ୍ଦ୍ର ଶିକ୍ଷକ ହୋଇ ରାକ୍ଷସ ପାଲଟି ଯାଇ ଗୋଟିଏ ନାବାଳିକା ଛାତ୍ରୀକୁ ଗର୍ଭବତୀ କରିଥିବାରୁ ଶିକ୍ଷକ ରବୀନ୍ଦ୍ରଙ୍କ ବିରୋଧରେ ଦୃଢ଼ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ଗ୍ରହଣ କରିବା ପାଇଁ ସାଧାରଣରେ ଦାବି ଜୋର ଧରିଛି। ମୟୂରଭଞ୍ଜ କରଞ୍ଜିଆରୁ ହରେକୃଷ୍ଣ ତ୍ରିପାଠୀଙ୍କ ରିପୋର୍ଟ, ଗୀତାଞ୍ଜଳି ନ୍ୟୁଜ୍। ବ୍ରହ୍ମପୁର ଗୋଷାଣୁଆ ଗାଁର 27 ନମ୍ବର ୱାର୍ଡ କର୍ପୋରେଟର ନୀଳକଣ୍ଠ ସାହୁ ବୈଦ୍ୟସାହିଠାରେ ଶତାଧିକ ମହିଳାଙ୍କ ସମେତ ୱାର୍ଡରେ କାର୍ଯ୍ୟରତ ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି, ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି ସହାୟିକା, ଆଶାକର୍ମୀ, ଜଳସାଥୀମାନଙ୍କୁ ନେଇ ବିଶ୍ୱ ମହିଳା ଦିବସ 2023 ପାଳନ କରିଥିଲେ। ଏଥିରେ ମହିଳା ସାମାଜିକ କର୍ମୀ, ପୂର୍ବତନ ସମିତି ସଭ୍ୟା ମୀନା ଧ୍ୟାନ ସାମନ୍ତରା ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି, 3 ନମ୍ବର କର୍ପୋରେଟର ସବିତା ସାହୁ, 20 ନମ୍ବର କର୍ପୋରେଟର ରଞ୍ଜିତା ବେହେରା, ପର୍ବତାରୋହୀ ସଫ୍ଟୱେୟାର ଇଞ୍ଜିନିୟର ମଧୁସ୍ମିତା ପାତ୍ର ସମ୍ମାନିତ ଅତିଥି ରୂପେ ଯୋଗ ଦେଇଥିଲେ। ସାମ୍ବାଦିକ, ସାମାଜିକ କର୍ମୀ, ଆଇନଜୀବୀ ଅନନ୍ତ ମହାନ୍ତି ମୁଖ୍ୟ ବକ୍ତା ରୂପେ ଯୋଗଦେଇ ଭାରତରେ ମହିଳାଙ୍କ ଗୁରୁତ୍ୱ ସହ ବିଶ୍ୱ ମହିଳା ଦିବସର ଆବଶ୍ୟକତା ଓ ତୁଳନାତ୍ମକ ତଥ୍ୟ ପ୍ରଦାନ କରିଥିଲେ। ମହାମହିମ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଦ୍ରୌପଦୀ ମୁର୍ମୁଙ୍କୁ ଭାରତର ପ୍ରଥମ ନାଗରିକତ୍ୱ ପ୍ରଦାନ ସୂଚାଇ ଦେଉଛି। ସମଗ୍ର ବିଶ୍ୱରେ ଭାରତ ହିଁ ସମାନତାର ଆଲିଙ୍ଗନ ଶବ୍ଦକୁ ପ୍ରତିପାଦିତ କରିବାରେ ସକ୍ଷମ ଏବଂ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦିଜୀ ଭାରତୀୟ ପରମ୍ପରା ଶକ୍ତିକୁ ପ୍ରାଧାନ୍ୟର ଅନନ୍ୟ ଉଦାହରଣ ସୃଷ୍ଟି କରିଛନ୍ତି ବୋଲି ମୁଖ୍ୟ ବକ୍ତା କହିଥିଲେ। 3 ନମ୍ବର କର୍ପୋରେଟର ସବିତା ସାହୁ ଏବଂ ନାରୀ ନେତ୍ରୀ ସମାଜସେବୀ ମୀନା ଧ୍ୟାନ ସାମନ୍ତରା ନିଜ ଜୀବନର ସଂଘର୍ଷମୟ ସଫଳତାକୁ ମହିଳାମାନଙ୍କ ଆଗରେ ଉପସ୍ଥାପନା କରି ମହିଳାଙ୍କୁ ଆଗକୁ ଆସିବାକୁ ଆହ୍ୱାନ ଦେଇଥିଲେ। ସଫ୍ଟୱେୟାର ଇଞ୍ଜିନିୟର ମଧୁସ୍ମିତା ନିଜ ସଫଳତାର ସଂଘର୍ଷକୁ ବଖାଣି ନିଜ ନିଜ ଝିଅମାନଙ୍କୁ କିପରି ସୁଦୃଢ଼ କରାଯାଇପାରିବ ବୋଲି କହିଥିଲେ। କର୍ପୋରେଟର ନୀଳକଣ୍ଠ ସାହୁ ୱାର୍ଡରେ ସମସ୍ତ ନିଷ୍ଠାର ସହ ନିଜ ନିଜ ଦାୟିତ୍ୱ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ସମ୍ପାଦନ କରି 27 ନମ୍ବର ୱାର୍ଡକୁ ଏକ ଆଦର୍ଶ ୱାର୍ଡରେ ପରିଣତ କରିବା ପାଇଁ ଆହ୍ୱାନ ଦେଇଥିଲେ। ୱାର୍ଡର ସରସତା ଓ ସୁନ୍ଦରତା ମହିଳାମାନେ ଚାହିଁଲେ ସମ୍ଭବ ବୋଲି କର୍ପୋରେଟର ଶ୍ରୀ ସାହୁ କହିଥିଲେ। ପର୍ବତାରୋହୀ ମଧୁସ୍ମିତାଙ୍କୁ ଏହି ଅବସରରେ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ କରାଯାଇଥିବା ସହ 8 ଜଣ ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି, 8 ଜଣ ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି ସହାୟିକା, 2 ଜଣ ଜଳସାଥୀ, 6 ଜଣ ସ୍ୱଚ୍ଛସାଥୀ, 3 ଜଣ ଆଶାକର୍ମୀଙ୍କୁ ଉପଢୌକନ ସହ ପୁଷ୍ପଗୁଚ୍ଛ ପ୍ରଦାନ କରି ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ କରାଯାଇଥିଲା। କ୍ରୀଡ଼ା କ୍ଷେତ୍ରରେ ଓଡ଼ିଶା ମହିଳା କ୍ରିକେଟ୍ ଆସୋସିଏସନ୍ର ଖେଳାଳି ନିବେଦିତା ବାଡ଼ିଙ୍କୁ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ କରାଯାଇଥିଲା। ସୁଶୀଳା ମଲ୍ଲିକ, କିଷାନ ପଣ୍ଡା, ଅନିଲ ସାହୁ, ଆଶୁତୋଷ ପାତ୍ର, ମହେଶ କୁମାର ସାହୁ, ଦିନେଶ ଦାସ, ଚିତ୍ତରଞ୍ଜନ ସାହୁ, ମହେଶ କୁମାର, କିରଣ ସାହୁ ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ପରିଚାଳନା ସହ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ସହଯୋଗ କରିଥିଲେ। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ, ଗୀତାଞ୍ଜଳି ନ୍ୟୁଜ୍। କିଛିଦିନର ବ୍ୟବଧାନ ପରେ ପୁଣି ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି ମାଓ ଲିଫ୍ଲେଟ୍। ନବରଙ୍ଗପୁର ଜିଲ୍ଲା ରାୟଘର ବ୍ଲକର 2 ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ମାଓ ଲିଫ୍ଲେଟ୍ ଫୋପାଡ଼ି ଯାଇଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ରାୟଘର ବ୍ଲକ ଏକ ସୀମାନ୍ତ ତଥା ମାଓପ୍ରବଣ ଅଞ୍ଚଳ ହୋଇଥିବା ଯୋଗୁଁ
माओवादी पक्षर् विभिन्न समय पोस्टर और ब्यानर मारी निजर उपस्थिति जाहिर कर आसुवा बेले वर्तमान देखा मिली बेंगली संप्रदायर लोकों विरुद्ध टार्गेट कर लिफ्लेट छड़ा लिफ्लेट्रे उल्लेख कर सरकार बेंगली लोकं जमी पटा देउछन्ति किंतु आदिवासी लोकं एजाए पटा मिलना आदिवासी मानक जमी को बेंगली लोक माने चाष करुछन्ति से जमी सब फेरस्त कराउ नचे तहार परिणाम निजे दायी रहिबे होल्दी मुंडीबाड़ा टीमनपुर गोना नाक्टिसीमोड़ा कुराबेड़ा कुंदेई हाथीगा ए सब पंचायतर नाम उल्लेख कर लिफ्लेट छड़ा लिफ्लेट्रे भा के पा उदयंती एरिया कमिटी पक्षर् लिफ्लेट्रे उल्लेख कर रायगढ़ उपेन्द्र डंगरी को रिपोर्ट गीतांजलि न्यूज। गंजे चोराचालाण बेले पुलिस हाथ में धरा पड़े दुई अभियुक्त यहसह चोराचालाण कर पिकअप भ्यान सह विपुल परिमाणर गंजे को जबत कर गिरफ अभियुक्त मैंने पोहना थाना कैठपदा ग्रामर मजेश गमांग और गाड़ी चलाउथिबा गाड़ी मालिक अड़वा थाना अंतर्गत पालकुआ ग्रामर सुनील मल्लिक बोली जमापड़ दीर्घ किसी मस व्यवधान में मोहना पुलिस को मिली सफलता आज सका मोहना थाना एसआई कृष्णचंद्र मल्लिक और टीम मोहना थाना अंतर्गत चांदीपुर माणिकपुर अनिकल निकटे पेट्रोलिंग करुवा बेले आर उदयगिरी पटु ब्रह्मपुर अभिमुखे एक धला रंगर पिकअप भ्यान द्रुतगति में आसुवा देखि अटकैवाक चेष्टा करते कि पुलिस को चकमा देखा अभियुक्त मैंने गाड़ी नहीं चली जा समय पुलिस गोड़े गोड़े कपुरीपटाठे उक्त गाड़ी को काबू कर गाड़ी को जांच बेले दुईट बस्तार प्राय 63 किलो गंजे जमापड़ा यहसह संपृक्त दुईज को गिरफ्त करने गाड़ी सह गंजे को जबत कर पुलिस एमाने आर उदयगिरी कारमा अंचल गंजे नहीं ब्रह्मपुर जाते पुलिस प्राथमिक तदंतर जमापड़ जबत गंजेर बजार आनुमानिक मूल्य 120,000 ऊर्ध हो पुलिस पक्ष सूचना मिली। गजपति जिलूर कुशलता कार्जी रिपोर्ट गीतांजलि न्यूज। घंटा छांच मृदंग नादरे सृष्टि हला भक्तिमय परिवेश आवाल वृद्ध बनिता बेस उल्लसित पाख अंचलरु धाड़ी धाड़ी होई आसुथिले राधाकृष्ण जुगल मूर्तिर सुसज्जित दोल विमान मान धाड़ी पहंडीरे पूजा अर्चना कार्यक्रम थिला अतिव मनोरम गोपाल ओगाल सांगकु लौड़ी खेल आउ मंचरे नाच गीतर आसर बेस मजा नौथिले शह शह श्रद्धालु आउ दहीपणा सांगकु सामूहिक प्रसाद सेवन बेस चिताकर्षक थिला एपरी एक पारंपरिक विधि व्यवस्था प्रथम वर्षर उत्सव महासमारोह प्रसिद्धि लाभ कला केन्द्रापड़ा जिला आलीपाटीपड़ा पंचायतर मेलन पड़िया पंचायतर युवगोष्ठी वरिष्ठ नागरिकों मिलित प्रयास कार्यक्रम साधारण प्रशंसा करमंत्रित अतिथि भाव दुई नंबर जिला परिषद भीष्म महांति बीजेपी जिला उपसभापति कृष्णचंद्र पंडा समेत बहु मान्यगण्य व्यक्ति जोगदे शांति श्रृंखला सहित समाहित होता दोल मेलन महान पर्व आली अभय कुमार सुतार रिपोर्ट गीतांजलि न्यूज। प्रभात पुरुष विजु पट्टनायक जन्म जयंती में मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक रविवार कलाहांडी गस्तरे आसी आमबाड़ी विजु एक्सप्रेसवे को लोकार्पण करिछंति। मुख्यमंत्री स्वतंत्र हेलिकॉप्टर जोगे उद्घाटन स्थली को पहुंचे 590,84,00,000 फोर लाइन विशिष्ट 174.504 किलोमीटर रास्ता को उद्घाटन करिछंति। परे मंचरे अंचलवासी को अभिवादन जणाइ आराध्य देवता प्रभु बुढ़ाराजा को जय कही वक्तव्य सारिथिले। विजु एक्सप्रेसवे केवल एक रास्ता नुहे एहा उचि ए अंचलर जीवनरेखा एही एक्सप्रेसवे केवल ए अंचल नुहे सारा ओडिशा पाई विकासर नुआ इतिहास लेखिबो। विजु एक्सप्रेसवे अंचल पाई अनेक सुजोग आणिबो एणु एहाकु नै अंचलवासी आनंदित अछन्ति। विजु एक्सप्रेसवे रो गमनागमन सुगम हेबा सहित सुंदरगढ़ संबलपुर झारसुगुड़ा नुआपड़ा कलाहांडी नवरंगपुर कोरापुट और मालकानगिरी आदि जिलावासी विशेष भाव उपकृत हेबे। कार्यक्रम में सांसद सुजित कुमार सेठ धर्मगढ़ विधायक मौसुदी बाग जूनागढ़ विधायक दिव्यशंकर मिश्र लांजीगढ़ विधायक प्रदीप दिशारी नरला विधायक भूपिंदर सिंह
जिला बिजेडी सभापति तथा पूर्वतन मंत्री पुष्पेन्द्र सिंहदेव, कोकसरा ब्लॉक उपाध्यक्ष राजीव अग्रवाल, धर्मगढ़ विधायक मौसदी बाग, कोकसरा प्रतिनिधि मानस बाग, आंपाणी जिला परिषद सभ्य हेमंत माझी समेत उपजिलापाल, कोकसरा तहसीलदार तथा भारप्राप्त विडीओ देवव्रत कराटी एवं पूर्त विभाग अधिकारी उपस्थित थे। मुख्यमंत्री गस्त को पुलिस प्रशासन पक्ष व्यापक पुलिस मुतयन होता बेले सुरक्षा दृष्टि को कड़ाकड़ी समावेश हजार हजार महिला सामिल होता बेले महिला हुड़हुड़ी से समावेश प्रकम्पित उठी कार्यक्रम को दलय कर्मकर्ता और सरकारी कर्मचारी परिचालन सहयोग करते कलाहांडी कोक्सरार त्रिनाथ बेस्रा रिपोर्ट गीतांजलि न्यूज। मयूरभंज जिला ठाकुरमुंडा थाना अंतर्गत ठाकुरमुंडा बजार मध्य पशु चिकित्सालय पाचेरी निकटे एक सुखिला सिमिली गछरे बुधवार राति प्राय 9टा समय हठात निया लागि जाइथिला। गछकु लागि पालो घोड़ी दुकान करथिबा नारायण पात्र दुकान पछपटकु अळिया फिंगिबा पई जाउथिबा बेले गछ मूळरे निया लागि निया कुहुळथिबा देखिबाकु पाइथिले। संगे संगे से पाख दोकानी भाईमानकु डाकिथिले। खबर पाइ आम प्रतिनिधि घटनास्थलरे पहुंची अग्निशम विभागकु खबर देइथिले। खबर पाइ मात्र 7 मिनिट मध्यरे अग्निशम विभाग कर्मचारी घटनास्थलरे पहुंची निया को आयत्त करथिले। फळरे गछ तळे तथा आखपाखरे थिबा दोकान सबु निश्चित एक बड़ अघटनरु बर्ती जाइथिला। तेबे पशु चिकित्सालय पाचेरी कडरे थिबा ए सुखिला सिमिली गछ एवं बजार मध्यरे थिबा पूर्त विभागर डाकबंगला मुख्य फाटक निकटरे थिबा एक सुखिला सिमिली गछर मूल और आखपाखरे थिबा दोकान प्रति विपद थिबारु यथाशीघ्र प्रशासन से गछगुडीको सफा करिबा पई जनसाधारणरे दाबी हेउछि। मयूरभंज करंचियारु हरिकृष्ण त्रिपाठी रिपोर्ट गीतांजलि न्यूज। गजपति जिल्लार एकमात्र एकलव्य आदर्श आवासिक विद्यालय छात्र छात्री सीट संरक्षण में देखादेई विवाद। यह विद्यालय 2011 मसीह स्थापित होबाठारु चंद्रगिरी अंचल साधारण वर्गर पिला 10% सीट संरक्षण व्यवस्था थिला, किंतु ताहा चलित वर्षठारु उच्छेद करदेइछन्ती केन्द्र सरकार, जहाँ अंचलवासी असंतोष प्रकाश करने बहु विभाग उच्च कर्तृपक्ष समेत मान्यवर केन्द्रीय शिक्षामंत्री धर्मेन्द्र प्रधान निकटे गुहारी जनाई अनुसूचित जाति और जनजाति शिक्षार विकास लगी चंद्रगिरी ठारे केन्द्र सरकार एकलव्य आदर्श आवासिक विद्यालय 2011 मसीह स्थापित करते वर्तमान विद्यालय समुदाय 400 जन पिला अध्ययनरत अछन्ति। सेथिमध्यरु 203 जन आदिवासी छात्र छात्री होइथिबा बेले 197 जन साधारण वर्गर छात्र छात्री अछन्ति। विद्यालयटी स्थापित होबा समयरु शतकड़ा 10% केवल चंद्रगिरी अंचलवासीको साधारण वर्गर पिलामानको पई संरक्षित होउथिला, किंतु चलित वर्ष एही सुविधाकु केन्द्र सरकार उच्छेद करिबा सह समस्त आदिवासी पिलांको लागि पाठ पढ़िबाकु निर्देशनामा जारी करिछन्ति, जहाँफळरे अंचलवासीको मनरे आघात लागिबा सह एही सुविधा पुणि जोगाइदेबाकु दाबी करिछन्ति। स्थानीय सरपंचक समेत मां माणिकेश्वरी युवक संघ पक्षरु विद्यालयर अध्यक्ष मनमोहन साहू, जिला मंगल अधिकारी संतोष कुमार रथ, पीएआरडीटीए गजपति जिल्लापालंकु भेटी एक दाबी संबलित पत्र रे जणाई आछन्ति। एहा सत्वे कौनसी सुफल न मिलिबारु ओडिसा गस्तरे आसीथिबा केन्द्र शिक्षामंत्री धर्मेन्द्र प्रधान को साक्षात करि समस्या विषय जणाईथिले। तेबे अनुष्ठानटी केवल अनुसूचित जाति और जनजाति पई उद्दिष्ट, तेणु केवल आदिवासी माने ही पाठ पढ़िबे बोली रोकठोक केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान कहिदेइथिबा युवक संघ सभापति सिद्धार्थ शंकर साहू कहिछन्ति। एभली भावे अंचलवासी सुविधा को उच्छेद करिबा को सामूहिक भावे विरोध कराजाउथिबा बेले आगामी दिन में हेबाकु थिबा प्रवेशिका परीक्षा करेनेतबाकु चेतावनी देइछन्ति। ए संपर्क में आम अनुष्ठान अध्यक्ष मनमोहन साहू को आलोचना करिवारे केन्द्र सरकार का निर्देश आसीथिबा हेतु चलित वर्ष ठारु स्थानीय साधारण वर्ग पिलांक बदलने डॉक्टर किंबा स्वास्थ्य सेवा कर्मी पिलामानक लागि सुविधा थिबा कहिछन्ति। ग्रामवासी एक दाबीपत्र देइछन्ति ताहा उच्च कर्तृपक्षंकु जणाई दिया जाइछि। गजपति जिल्लारु कुशलता कार्जिंग रिपोर्ट गीतांजलि न्यूज।